बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक आपको, आपके शौक़ को, आपकी फैमिली को सलामत रखे, खुश रहें, आबाद रहें। तो जनाब, आज की इस अमेजिंग वीडियो में मैं और उस्मान आपको अपने असील जो जानवर हैं उनका करीब से शौक़ करवाने वाले हैं। यार, बहुत से दोस्त मुझे कह रहे थे कि आपने असील रखे हैं, आपकी हर वीडियो में नज़र आते हैं, लेकिन आप हमें शौक़ करीब से नहीं करवाते। तो जनाब, आज बंदा आपकी खिदमत में हाजिर है। उस्मान भाई मुर्गों का आपको शौक़ करवाएंगे। आपको भी पता चले कि बड़ों में नहीं, बच्चों में भी शौक़ होता है। एक छोटे शौकीन के हाथों आज आपको इंशाल्लाह अपने असीलों का हम शौक़ करवाएंगे। तो बगैर देर किए आपको उस्मान भाई से मिलवाते हैं। तो ये कैसे आप सभी ठीक ठाक है। तो चलें उस्मान भाई, सबसे पहले अपनी वाइट वाली मुर्गी पकड़ें तो उसका दोस्तों को शौक़ करवाते हैं करीब से। तो यार, जैसा कि आप लोग हमें जानते हैं, हम छोटे शौकीन हैं, तो आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि हमें सपोर्ट ज़रूर करें। तो ये देखें जी, माशाल्लाह, ये हमारी वाइट असील मुर्गी है। हमने पट्ठे ख़रीदे थे, पट्ठों में से तैयार हुई है। 10 अंडे इसकी लेंग आई थी, 10 में से एक ही चूज़ा निकला है। ये देखें, यहाँ ट्यूं ट्यूं कर रहा होगा। ये देखें, ये हमारा चिंटू है जनाब, इससे मुलाकात करें। ये देखें माशाल्लाह, इसकी दौड़ें चेक करें। ये एक ही चूज़ा हमारा निकला था। तो चले जो आपको इसकी माँ का मुर्गी का शौक़ करवाते हैं। पल्ले दिखाओ भाई उस्मान के। ये देखें जी माशाल्लाह, ये देखिए माशाल्लाह, नलियाँ चेक कराओ भाई माशाल्लाह। ये देखें, करीब से शौक़ करें जनाब हमारे जानवरों का। माशाल्लाह ज़रूर बोलिएगा। ये फेस माशाल्लाह चेक करें, फेस यार माशाल्लाह ज़रूर कहिएगा, क्योंकि जानवर है, शौक़ है, नज़र बहुत लगती है। तो हमने बहुत प्यार से ये जानवर रखे हुए हैं। छोड़ दो भाई, इसका जो बेटा वो चिल्ला रहा है। तो चलो आप अपनी ब्लैक वाली हैन को पकड़ो, ब्लैक वाली मुर्गी का शौक़ आपको करवाते हैं जी। तो दोस्तों, अगर आपको हमारे जानवर या हम में से इस वीडियो में कोई चीज़ पसंद आ रही हो तो काइंडली आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चले उस्मान भाई, आप कैमरा आप पकड़ें, मैं मुर्गी को पकड़ता हूँ। असल में ना हमारी ये मुर्गी जो है ना वो कुड़क हो चुकी है, तो इस वजह से ना थोड़ा शोर मचा रही है। तो मैं जनाब आपको इसको निकाल के आपका शौक़ करवाता हूँ जी। ये देखिए माशाल्लाह, ये हमारी दूसरी मुर्गी है जनाब, ब्लैक मुश्किल कलर की। तो माशाल्लाह चीज़ का माशाल्लाह आप शौक़ करें। ये नलियाँ पहले चेक करें आप। छोड़ दे ना। ये देखें जनाब, ये पल्ले देखें माशाल्लाह। ये देखें जी, ये माशाल्लाह फेस का शौक़ करें इसका। तो मैं फिर वही बात है कि बार बार बोलूँगा कि गाइस माशाल्लाह ज़रूर बोलिएगा। इसने ना असल में कुड़क की हुई है, इसलिए ज़्यादा परेशान हो रही है। तो लिहाजा अब उस्मान भाई मुर्गा पकड़ेंगे, आपको मुर्गे का शौक़ करवाते हैं जी। ये माशाल्लाह हमने रखा हुआ है हीरा असील। ये दोनों मुर्गियाँ इसी के साथ लगाई हैं। पहले 10 अंडे आए थे, उसमें से कुछ नहीं निकला। ये देखें जी माशाल्लाह, टेल का शौक़ करें। ये देखें माशाल्लाह। तो नलियों का शौक़ करो उस्मान भाई। ये देखें जी, नलियाँ आप करीब से देख सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वाइट नोक नली में हमारा ये पैर। तो फेस का भी शौक़ करें आप माशाल्लाह। देखें माशाल्लाह कितना प्यारा राउंड फेस है, अल्हम्दुलिल्लाह वाइट आइज़ में है। पल्ले भी माशाल्लाह इसके पूरे हैं। ये देखें माशाल्लाह। तो यार, जैसे मैं माशाल्लाह बोल रहा हूँ गाइस, आपसे रिक्वेस्ट है कि माशाल्लाह ज़रूर बोलिएगा, क्योंकि ये मुर्गे के हमारे साथ, इसके साथ हमने 2 मुर्गियाँ लगाई थी। एक मुर्गी ने 10 अंडे दिए, 10 में से एक ही बच्चा निकला है। दूसरी वो ब्लैक मुश्किल कलर की मुर्गी है, ये वाली, जो माशाल्लाह 12 अंडे देकर कुड़क हो चुकी है। इंशाल्लाह बहुत जल्दी हमारे चैनल पर अगली वीडियो आएगी। हम इसके नीचे आपको अंडे रख के इसका घोंसला वगैरह बनाकर दिखाएंगे। तो गाइस, अगर आपको हमारे जानवर पसंद आए हो, हमारी वीडियो पसंद आई हो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमारी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें हमारी वीडियो को। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक ये अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।